दोस्तों वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल ऑटो। तो दोस्तों आज अपने पास आई हुई है बजाज की पल्सर 200 NS। तो लगभग कई महीने से बंद है, तो इसे स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। फ़िलहाल ये तो स्टार्ट नहीं है, टो हो गया ये। और ये अभी इसमें बैटरी हमने चेंज कर ली और करंट आ गया है। अभी इसमें पेट्रोल डालने के बाद फिर इसे कोशिश करेंगे स्टार्ट करने की और देखते हैं इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है, ये स्टार्ट क्यों नहीं हो रही। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंचे। तो चलिए चेक करते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या हो रही है। दोस्तों कार्बोरेटर हमने इसका धो लिया है, वॉश अच्छी तरह से क्लीन करने के बाद अब इसे स्टार्ट करने की कोशिश करते हैं। फिर मैं आपको बताता हूँ इसमें प्रॉब्लम क्या क्या हो रही थी। तो हमने पेट्रोल की छोटी सी 200 ml की लेके बॉटल और उससे अब स्टार्ट करेंगे। तो चलिए देखते स्टार्ट करने।
दोस्तों बाइक हमने स्टार्ट कर ली है। बाइक में जो प्रॉब्लम हो रही थी वो मैं आपको बता देता हूँ उसमें क्या क्या प्रॉब्लम थी। तो दोस्तों इसके किल स्विच में प्रॉब्लम थी। किल स्विच में पानी की वजह से कार्बन आ गया था, तो वो कार्बन की वजह से ये इसमें करंट नहीं आ रहा था। ये हमने इसे खोल के क्लीन कर लिया है। और इसके जो स्विच सॉकेट में आ रहा था, स्विच सॉकेट में इसके कार्बन आ रहा था, वो भी हमने क्लीन कर लिया है। और कुछ बहुत दिन से, जैसे 3 महीने से खड़ी थी, कार्बोरेटर के अंदर पेट्रोल इसका जम गया था, तो उसे खोल के हमने क्लीन कर लिया। और क्लीन करके अब इसे स्टार्ट भी कर लिया। तो मैं क्लीन करने के लिए क्या यूज़ करता हूँ वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो क्लीन करने के लिए कार्बोरेटर का ये वर्थ का कार्बोरेटर एंड इंजेक्टर क्लीनर करते हैं यूज़ हम। और इसमें आपका थ्रॉटल बॉडी, कार्बोरेटर या इंजेक्टर कुछ भी है तो इससे अच्छा क्लीन होता है। तो आप भी अगर ऐसे मैकेनिक बाइक को यूज़ करना चाहते हैं तो वर्थ का कर लीजिए। और दूसरा ये है कि इसके अंदर बहुत दिन से जैसे खड़ी थी तो इसमें सर्विस भी, ऑयल भी चेंज करेंगे। और इसके अंदर जो स्टार्टिंग की प्रॉब्लम आ रही थी वो भी सॉल्व हो गई है। मेन प्रॉब्लम जो थी इसका किल स्विच और इसके जो इग्निशन स्विच के नीचे सॉकेट होता है उसमें कार्बन की वजह से करंट नहीं आ रहा था, वो हमने क्लीन कर दी। और कार्बोरेटर हमने क्लीन कर दिया, अब ये बिल्कुल ओके है। तो आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मिलते हैं किसी ऐसी ही अच्छी सी वीडियो में, इन्फॉर्मेटिव वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिएगा।